हेलो गाइस, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। एक ही पेड़ पर दो चिड़ियों के घोंसले हैं और उन दो घोंसलों में ही उन दोनों के बच्चे हैं। तो आपको दिखाने जा रहा हूँ, तो देखिए ध्यान से। मैं ऊपर चढ़ गया हूँ पेड़ के ऊपर, तो आपको दिखा रहा हूँ। एक घोंसला ऊपर है, सबसे ऊपर, और दूसरा नीचे वाला में है। तो देख सकते हैं गाइस, ये रहा एक चिड़िया का घोंसला और उनके बच्चे। देख ले गाइस कैसे सो रहे हैं, देखो, ये देखो। और दूसरे का दिखा रहा हूँ आपको ना। इस चिड़िए का नाम तो नहीं जानता, इस पक्षी का, बट ये काला सा होता है, इसका